नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको दो सिरप के बारे में बताऊंगा जो सर्दी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। साथ में आपको कफ की समस्या रहती है तो उसके लिए भी यह दवा बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। तो मैं डॉक्टर रजनीश, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी ठंड चल रहा है, ठंड का मौसम है। ठंडों में सर्दी खांसी और कफ होने के चांस से ज़्यादा रहता है। बच्चों को भी यह समस्या हो जाती है। और ये जो समस्या है, ये हवा के जो मौसम जब चेंज होता है उसके वजह से होने के चांस रहता है। या ठंडे पानी जब ज़्यादा पी लेते हैं, ज़्यादा ठंडा पानी पी लेते हैं तो इससे भी सर्दी खांसी कफ होने के चांस रहता है। और इससे बचने के लिए मैं आपको दो एलोपैथिक सिरप बताऊंगा जो लीजिएगा तो सर्दी खांसी कफ की समस्या तुरंत ही ठीक हो जाएगा। और दोनों सिरप बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। इसमें से कोई भी सिरप को आप ले सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो सिरप है कफ ड्रिल, आप देख सकते हैं इसका फोटो मैं यहाँ पिक्चर लगाता हूँ, आप अच्छी तरह से देख लीजिए। तो दोस्तों, कफ ड्रिल खांसी कफ के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। यदि आपको सूखी खांसी है और लंबे समय से है और ठीक नहीं हो रहा है तो आप इस दवा को यूज कर सकते हैं। और साथ में आपको बलगम और बहुत ज़्यादा कफ की समस्या रहती है तो इस दवा को आप ले सकते हैं। दूसरा जो सिरप है जीत सिरप, दोस्तों जीत सिरप भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव सिरप है और इसका भी यूज सर्दी खांसी कफ के लिए यूज किया जाता है। इन दोनों मेडिसिनों में से कोई भी आपको सिरप मिलता है तो आप ले सकते हैं। इसका जो प्राइस है, आपको कफ ड्रिल का जो प्राइस है 97 रुपये है और किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और जीत सिरप का जो मार्केट है, जो रेट है इसका 85 रुपये 85 रुपये है। और इसका ये भी दवा आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, इन दोनों में सेम मेडिसिन डाला हुआ है, कोई भी बदलाव नहीं है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव सिरप है। आप इस सिरप को ले सकते हैं। यदि आपको सर्दी खांसी कफ की समस्या है तो लेने का तरीका सेम है। इसमें आपको एक ढक्कन मिल जाती है, उसमें आपको 1.5 ml 2.5 ml 2 ml 5 ml दिया रहता है। ढक्कन के अनुसार आप किसी भी बच्चे को या अपने आप भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें से कोई भी सिरप मिलता है तो आप यूज कर सकते हैं सर्दी खांसी कफ के लिए। यदि आपको सूखी खांसी भी है तो इसके लिए भी यूज कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए।